तो गाइज़ आज हमारे पास आई हुई है Hyundai की क्रेटा 2017 मॉडल। इसका इंजन के काम के लिए आई हुई है फुल इंजन रिपेयर। तो फ़िलहाल हम इंजन को गाड़ी में से निकाल रहे हैं। देखिए आधी से ज़्यादा फ़िटिंग हमने खोल चुके हैं और सारी ज़्यादातर मेन इम्पोर्टेंट फ़िटिंग गाड़ी में ही रखे हैं, सेफ़ रहे ताकि लाइट वगैरह सब। ये पार्ट 1 है, पार्ट 2 में देखना हम इंजन निकाल देंगे। थैंक यू।